गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में आप लोगों को क्लास फोर का चैप्टर सेकंड पढ़ाएंगे जिसका नाम है स्नो व्हाइट एंड द सेवन डॉर। तो सबसे पहले हम चलिए रीडिंग करते हैं। वंस अपॉन ए टाइम देयर लिव्ड ए किंग एंड ए क्वीन। द ब्यूटीफुल किंग गेव बर्थ टू ए डॉटर। The baby girl was also very beautiful. She had skin as white as snow, so she was named Snow White. Unfortunately, after a few years, the queen died. The king married again. The new queen was also beautiful but very proud and jealous. She was in fact a witch. The queen had a magical mirror. Every day she stood before the mirror and asked it, "Mirror, mirror on the wall, who is the fairest of the all?" And the mirror replied, "You are the fairest of the all." One day, as usual, the queen asked the mirror, "Who is the fairest of the all?" To her horror, the mirror answered, "Snow White is the fairest of the all." The queen was so mad with the fairy that she called a huntsman to kill Snow White. She asked the huntsman to bring her heart to prove that she was dead. Next day, the huntsman went to kill Snow White, but her innocence and beauty roused pity on his heart. He said, "I cannot kill you. Run away from here to any safe place. Never come back to the palace or the queen will kill you." The huntsman killed a fawn and took its heart to the queen. The king was very happy. Snow White was left alone in the woods. She kept wandering here and there. She was very afraid. Last she came to a pretty little cottage. Snow White opened the door of the cottage and went inside. There was none inside it. She was surprised to see seven small beds inside the cottage. As she was exhausted, she joined all the seven beds and lay down on them. Immediately she fell fast asleep. The cottage belonged to the seven dwarfs. When they returned, they all were amazed to find Snow White sleeping on their beds. The next morning when Snow White woke up, she found the seven dwarfs standing around her bed. "Who are you?" they asked. "How did you came here?" Snow White told them all about her jealous and evil stepmother. The dwarf felt sorry for her and asked her to stay with them and in the cottage. Snow White was quite delighted. Everybody in the cottage was very happy. Snow White cooked food for the dwarf. She looked after them very well. They all very happy. चलिए हम अब इसकी मीनिंग बताते हैं। वंस अपॉन ए टाइम देयर लिव्ड ए किंग एंड क्वीन। एक समय की बात है, एक राजा और रानी थे। द किंग द ब्यूटीफुल क्वीन गेव बर्थ टू ए डॉटर। सुंदर रानी एक पुत्री को जन्म दिया। द बेबी गर्ल्स वाज आल्सो वेरी ब्यूटीफुल। छोटी बच्ची बहुत सुंदर थी। शी हैड स्किन एज
white as snow, वह बर्फ की तरह सफेद थी। So she was named Snow White, इसलिए उसका नाम स्नो व्हाइट रखा गया। Unfortunately, after a few years, the queen died. दुर्भाग्यपूर्वक कुछ समय बाद रानी मर गई। The king married again, राजा ने पुनः विवाह किया। The new queen was also beautiful but very proud, jealous. नई रानी भी बहुत सुंदर थी लेकिन घमंडी और ईर्ष्यालु थी। She was in fact a witch, उन पर एक चुंडैल का साया पड़ा हुआ था। That the king had a magical mirror, उस रानी के पास एक जादुई शीशा था। Every day she stood before the mirror and asked it, प्रत्येक दिन वह शीशे के सामने खड़ी हो जाती थी और कहती थी मिरर मिरर ऑन द वॉल हु इज द फेयरेस्ट ऑफ, दीवार के शीशे सबसे सुंदर कौन है। एंड द मिरर रिप्लाइड यू आर द फेयरेस्ट ऑफ, और शीशा उत्तर दिया सबसे सुंदर आप हैं। वन डे एज यूजुअल द क्वीन आस्क्ड द मिरर, एक दिन अचानक रानी ने शीशे से पूछा, जादुई शीशे से पूछा, हु इज द फेयरेस्ट ऑफ द ऑल, सबसे सुंदर कौन है। टू हर द मिरर आंसर्ड, स्नो व्हाइट इज द फेयरेस्ट ऑफ द ऑल, उसके भय से शीशे ने उत्तर दिया कि स्नो व्हाइट सबसे सुंदर है। द क्वीन वाज सो मैड विद फ्यूरी दैट ही कॉल्ड हंसमैन टू किल स्नो व्हाइट, रानी क्रोध से पागल हो गई और स्नो व्हाइट को मरवाने के लिए एक हत्यारे को बुलाया। She asked the huntsman to bring her heart to bring proof that she was dead. वह हत्यारे से कहीं कि प्रमाण के रूप में उसके कलेजे को लाना कि वह मर चुकी है। The next day, huntsman went to kill Snow White. अगले दिन हत्यारे ने स्नो व्हाइट को मारने के लिए गया। बट हर इनोसेंस एंड ब्यूटी रोज पीटी इन हर्ट, लेकिन स्नो व्हाइट के भोलेपन पर उसके हृदय में दया आई। शी सेड आई कैन नॉट किल यू, वह कहा मैं तुम्हें नहीं मार सकता हूँ। Run away from here to any safe place. Never come back to the place or the queen will kill you. यहाँ से दूर चली जाओ कहीं सुरक्षित स्थान पर और कभी भी वापस मत आना, नहीं तो रानी तुम्हें मार देगी। The huntsman killed a fawn and took his heart to the queen. हत्यारे ने एक हिरण के बच्चे को मारा और उसके कले हृदय को रानी के पास लाया। द क्वीन वाज वेरी हैप्पी, रानी बहुत प्रसन्न थी। स्नो व्हाइट वाज लेफ्ट अलोंग द वुड्स, स्नो व्हाइट ने जंगल को छोड़ दिया। शी केप्ट वंडरिंग हियर एंड देयर, वह इधर उधर भटक रही थी। She was very afraid, वह बहुत डरी हुई थी। Last she came to a pretty little cottage, अंत में वह एक छोटी झोपड़ी में गई। Snow White opened the door of the cottage and went inside.
स्नो व्हाइट ने छोटी झोपड़ी के दरवाजे को खोला और उसमें गई। देयर वॉज नन इनसाइड इट, उसमें कोई भी नहीं था। शी वॉज सरप्राइज टू सी सेवन स्मॉल बेड्स इनसाइड द कॉटेज, वह बहुत आश्चर्यचकित हुई सात छोटे छोटे बेड छोटे छोटे बेडों को देखकर झोपड़ी में, वह बहुत आश्चर्यचकित हुई। शी वाज वेरी एग्जॉस्टेड, वह बहुत थकी हुई थी। शी ज्वाइंड ऑल द सेवन बेड्स एंड ले डाउन ऑन देम, वह एक साथ जुड़े हुए सातों बेडों पर एक बेड पर सो गई। इमिडेंटली शी फेल लास्ट स्लीप, तत्काल उनको गहरी नींद आ गई। द कॉटेज बिलोंग द सेवन डॉर, वह जो झोपड़ी वह छोटी झोपड़ी थी से सात छोटे छोटे बावनों से जुड़ी हुई थी, उसमें सात छोटे छोटे बावने रहती थे। When they returned, they were very amazed to find Snow White sleeping on their bed. जब वह वापस आए तो अपने बेडों पर स्नो व्हाइट को सोते हुए देखकर उनको बहुत आश्चर्य हुआ। द नेक्स्ट मॉर्निंग व्हेन स्नो व्हाइट वोक अप, अगली सुबह जब स्नो व्हाइट उठी, शी फाउंड द सेवन ड्वार्फ स्टैंडिंग अराउंड हर बेड, तो उसने अपने बेड के चारों तरफ सात बावनों को खड़े होते हुए देखा। हु आर यू, तुम कौन हो, शी दे आस्क्ड, वे कहीं। हाउ डिड यू कम हियर, तुम यहाँ कैसे आई, बावनों ने उनसे पूछा तुम कौन हो और तुम यहाँ क्यों आई हो। स्नो व्हाइट टोल्ड देम अबाउट हर डिलीशियस एंड इवर स्टेप मदर, स्नो व्हाइट ने तब अपनी ईर्ष्यालु सौतेली माँ के बारे में बताया। द डॉर फेल्ट वे सॉरी फॉर हर एंड आस्क्ड हर टू स्टे विद देम इन कॉटेज, तब बावनों को बहुत दुख महसूस हुआ और उन्होंने अपने साथ झोपड़े में रहने के लिए कहा। स्नो व्हाइट वॉज क्वाइट डिलाइटेड, स्नो व्हाइट शांत और बहुत सुखी थी। एवरीबडी इन द कॉटेज वॉज वेरी हैप्पी, उस झोपड़ी के प्रत्येक लोग बहुत खुश थे। स्नो व्हाइट कुक्ड फूड फॉर द डॉर, स्नो व्हाइट ने बावनों के लिए भोजन बनाया। शी लुक्ड आफ्टर देम वेरी वेल, वह उनकी देखभाल करती थी। दे आर वेरी हैप्पी, वे सब बहुत प्रसन्न थे।